बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो दूध स्या प्लस सिरप पे है, जो कि मेडिक्स फार्मा की तरफ से एक कंपनी की तरफ से निकाला गया है। पहले हमदर्द और करशी का आता था दूध स्या या दूध स्या प्लस मलट्ठी, तो ये उन दोनों से बहुत बेस्ट है, क्योंकि इसके अंदर एक ऐसा फार्मूला है जिसकी वजह से आपके गले के टॉन्सिल वगैरह बने हों तो उसको भी आराम देता है। वो सिर्फ खांसी के लिए था, ये खांसी के साथ साथ आपके गले के इन्फेक्शन को भी ख़त्म करता है। और ये सिर्फ दिन में 2 से 3 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।